अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मेरे पास एक इकोलिंक का 8888 HD रिसीवर है और इसे मसला ये है कि ये रेड लाइट पर है। और जो कि हमारा सबसे पहला होता है काम, वो हमने इसके वोल्टेज चेक करने होते हैं। क्या हमारा इस रिसीवर को सप्लाई की तरफ से मसला है या फिर जो कि इसका मेन कार्ड है उसकी तरफ से इसको मसला है। तो ये हमारे पास एक F1 F2 ग्रीन गो टू वाला रिसीवर है। ठीक है जी। मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सिर अली खोखर और आप देख रहे हैं अमीर टीवी। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को दबा दें ताकि हर इस तरह की आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। जो हमारे अक्सर इसमें जो मसले आते हैं सप्लाई की वजह से भी आ जाते हैं रेड लाइट का, और जो हमारा ये कार्ड है इसमें कोई फॉल्ट हो तो उस वक्त भी इसमें ये मसला आ जाता है। अक्सर ये हमारे मसले जो कि सप्लाई की तरफ से होते हैं तो वो इनके जो कि 5 वोल्टेज हैं वो ड्रॉप हो जाएं तो उस वक्त भी ये मसला आ जाता है। और उसके बाद इसमें जो कि 5 वोल्टेज वाला कैपेसिटर है वो ख़राब हो जाए तो उस वक्त भी हमारा रेड लाइट का ही मसला शो होता है। और जो कार्ड की तरफ से मसला आता है तो अक्सर हमारा जो कि सॉफ्टवेयर है वो इरेज हो जाए तो उस वक्त भी ये हमारा रेड लाइट का मसला आ जाता है। और चंद वोल्टेज होते हैं जिनकी वजह से भी हमारा रेड लाइट का मसला आ जाता है। तो अब मैं इसके सबसे पहले वोल्टेज चेक करता हूँ क्या हमारा जो कि मसला है वो पावर सप्लाई की तरफ से तो नहीं है। ये मैंने ग्राउंड लगा दिया और ये मैंने पावर सप्लाई के से इसके वोल्टेज चेक कर रहा हूँ। ये हमारे 19 वोल्टेज, ये हमारे 14 वोल्टेज और आगे ये हमारा ग्राउंड और ये हमारे 5 वोल्टेज। ठीक है जी। पावर सप्लाई तो हमारी ओके, इसमें कोई मसला नहीं है। ठीक है जी। इसका हमारा कार्ड के ऊपर भी जैक लगा हुआ है। तो अब हमने चेक करना है इसका कार्ड का मसला कहाँ से है हमारा। ये मैंने ग्राउंड लगा दिया। ठीक है जी। तो ये हमारा एक रेगुलेटर है 1.8 वोल्टेज वाला। तो आप देख सकते हैं ये हमारा ठीक है 1.8 निकाल रहा है। ठीक है जी। ये 3.3 ले रहा भी है। और उसके बाद ये हमारे एक ये रेगुलेटर है जो 3.3 वाला है। तो आप देख सकते हैं ये 3.3 निकाल रहा है, जबकि इनको 5 वोल्टेज भी मिल रहा है। ये भी ठीक हो गया। ये हमारे जो कि वोल्टेज अब फ्लैश के ऊपर चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे फ्लैश के ऊपर भी वोल्टेज आ रहे हैं। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। ठीक है जी। ये हमारे वोल्टेज भी आ रहे हैं। तो ये हमारे थोड़े से ड्रॉप हैं वोल्टेज, ये हमारे वोल्टेज ठीक है। ठीक है जी। तो उसके बाद ये हमारे 1 वोल्टेज होता है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा जो कि रेगुलेटर ये वाला है, ये वोल्टेज हमारे नहीं निकाल रहा। इसको 5 वोल्टेज मिलने चाहिए। चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारे 5 वोल्टेज जो कि रेगुलेटर को भी मिल रहे हैं। ठीक है जी। ये इसको मिल रहे हैं। तो ये आउट नहीं कर रहा। अब चेक करते हैं ये हमारा जो कि मेन प्रोसेसर है, क्या ये शॉर्ट है उसकी वजह से इसके जो कि वोल्टेज नहीं आउट हो रहे, या ये हमारा रेगुलेटर ख़राब है।
तो अब हम इस मेलर को ओपन करते हैं, फिर इसके बाद इसको चेक करते हैं। मेलर को हमने ओपन कर दिया है और अब हम इसका वोल्टेज फिर चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा जो रेगुलेटर है ये काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से इसके वोल्टेज नहीं ओपन हो रहा है। ठीक है जी। तो अब हमारे पास ये रेगुलेटर तो है नहीं, अब हमने क्या काम करना है इसकी जगह पर, अब हम ये काम करेंगे कि ये वाला रेगुलेटर हम इस्तेमाल कर लेंगे। ठीक है जी। ये हमारा 1.8 वोल्टेज निकालता है। तो अब हमने इसको किस तरह इस्तेमाल करना है, आपने एक 2 एम्पेयर का एक रेक्टिफायर लेना है। ठीक है जी, असल वाला लेना है। कोशिश आपने ये करनी कि आपने असल 2 एम्पेयर का रेक्टिफायर एक ले लेना है। ठीक है जी। और जो कि इसका ये आपने ये रेक्टिफायर हमारे का ये हिस्सा पॉजिटिव है और ये वाला नेगेटिव है। तो आपने इसके पॉजिटिव को यहाँ पर लगा देना है, इसके नेगेटिव के ऊपर ये हमारे यहाँ पर वोल्टेज आउट करेगा और हमने उसके बाद इसको यहाँ पर इसका पॉजिटिव लगा देना है। ठीक है जी। और उसके बाद ये हमारा जो कि वर्क करना शुरू कर देगा। तो पहले मैं इसको रेक्टिफायर लगा देता हूँ। ये हमारा लग चुका है और अब मैं इसको लगा देता हूँ। ये भी हमारा अब लग चुका है। अब ये हमारा जो रेगुलेटर है इसका काम ख़त्म हो चुका है। ये वाला रेगुलेटर हमारा इसकी जगह पर भी काम कर रहा है। ठीक है जी। अब मैं इसको पावर देता हूँ और आपको वोल्टेज चेक करा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारा रिसीवर लिख चुका है। और आप देख सकते हैं हमारा रिसीवर मुकम्मल ऑन हो चुका है। अब इसमें कोई फॉल्ट बाकी नहीं है। तो आपको मैं जो कि इसकी रैम के वोल्टेज थे वो थोड़े से डिस्टर्ब थे, वो भी आपको मैं चेक करा देता हूँ, क्योंकि हमारे मेन प्रोसेसर को वोल्टेज ही नहीं मिल रहे थे, जिसकी वजह से ये इस तरह की हरकत कर रहा था। तो यहाँ पर हमारे वोल्टेज डाउन थे। तो आप देख सकते हैं ये भी हमारे वोल्टेज अब मुकम्मल हो चुके हैं और इस तरफ वाले तो पहले भी ठीक थे। यहाँ पर भी वोल्टेज थे, यहाँ पर भी हमारे वोल्टेज आ रहे थे, जबकि यहाँ पर नहीं आने थे। ठीक है जी। यहाँ पर भी नहीं आने थे, यहाँ पर भी हमारे वोल्टेज आ रहे थे। तो आप देख सकते ये हमारे वोल्टेज भी आ रहे हैं। ठीक है जी। ये हमारे 1.1 वोल्टेज आने चाहिए। तो आप देख सकते ये 1 वोल्टेज आ रहे हैं। तो आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। अल्लाह हाफिज़।